जंगल में बबलू नाम का एक नटखट बंदर रहता था। वह हर दिन पेड़ों पर झूलता और फल खाता। एक दिन उसे पेड़ पर एक चमकता हुआ आम दिखा। बबलू ने वो आम तोड़ लिया। जैसे ही उसने आम खाया वह उड़ने लगा। बबलू बहुत खुश हुआ। अब वह हवा में उड़कर सारे जंगल में घूमता। बबलू ने अपने दोस्तों को नहीं बताया क्योंकि वह अकेले मजा लेना चाहता था। लेकिन कुछ दिन बाद वह ऊब गया और अकेलापन महसूस हुआ। फिर एक दिन उसने सोचा, अगर मैं अपने दोस्तों को भी ये आम दूं तो हम सब साथ में उड़ सकेंगे।